हाथ हे कर देतो मिळत आहे. हाय गाइस, ये है शेवरलेट की क्रूज़. इसमें चेक लाइट का प्रॉब्लम आ रहा था, चेक लाइट ही नहीं आ रही थी. तो इसका हमने पूरा वायरिंग खुला किया. उसके बाद जो मेन सॉकेट है उसको निकाल के रस्टॉप मारा, तब जाके गाड़ी अभी स्टार्ट हुई है मार्वल से. जय हिंद, जय भारत.